ये है क्लच बॉक्स का सामान जो 800 सीसी में लगाता हूँ मैं। क्लच बॉक्स उसका सामान है। ये फ्राई व्हील के भी ऊपर आता है, ये क्लच के ऊपर आता है, ये इंजन पे फिटिंग होता है, ये भी इंजन पे फिटिंग होता है, इंजन पे फिटिंग होता है। ये ऐसा बंद हो जाता है, ये ऐसे बंद होगा, ये ऐसे बंद होगा और नीचे हो जाएगा। इसको मैं परचेज़ कर रहा हूँ 7,000 रुपये में।